हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपके फ़ोन में जो है कॉल आ रहा है तो कॉल का जो रिंगटोन बज रहा है, साउंड जो आता है वो साउंड आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है। मैसेज आने पर भी आपके फ़ोन में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, या आप लोग यहाँ पर से वीडियोस वगैरह प्ले कर रहे हो तो वीडियोस में भी जो है आपके फ़ोन में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। गेम्स वगैरह खेल रहे हो, गेम में भी साउंड नहीं आ रहा, मतलब आपके स्पीकर से जो कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। साउंड फुल किया हुआ है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस, म्यूट ऑल साउंड्स का। इस पर क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में कोई भी साउंड नहीं आएगा। देख सकते हैं, कॉल्स, अलर्ट्स, मीडिया, गेम वगैरह कोई भी साउंड नहीं आएंगे। तो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको इस ऑप्शन को ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही आपके फ़ोन में जो है सारे साउंड आने लग जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।